और जो कोई रहमान की याद से आंखें बंद कर ले यानी तगाफुल करे, हम उस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं तो वो उसका साथी हो जाता है। और ये शैतान उनको रास्ते से रोकते रहते हैं और वो समझते हैं कि वो सीधे रास्ते पर हैं। यहां तक कि जब वो हमारे पास आएगा तो उस शैतान से कहेगा कि काश मुझ में और तुझ में मशरिक और मगरिब का फासला होता, तू बुरा साथी है। और जब तुम जुल्म करते रहे तो आज तुम्हें ये बात फायदा नहीं दे सकती कि तुम सब अजाब में भी शरीक हो। तो क्या तुम बहरे को सुना सकते हो या अंधे को रास्ता दिखा सकते हो, और जो खुली गुमराही में हो उसे राह रास्त पर ला सकते हो? फिर ए पैगंबर, अगर हम तुमको वफात देकर उठा लें तो भी इन लोगों से तो हम इंतकाम लेकर रहेंगे।